और जो ये मैच जीतेगा उसको मिल जाएगी ये। कितना अच्छा कलर है। ये अनमोल कप, इसको तुम किधर बेचने जाओगे तो ये बिकेगा ही नहीं क्योंकि अनमोल है। तो फिर क्या काम का ये? चाय पियो इसमें रोज, और क्या। साथ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो यहाँ पे किसी के पास नहीं है, इज्जत। इसकी सिक्योरिटी के लिए 5 बॉडीगार्ड आसपास खड़े रहते हैं, उसके बाद भी पंछी हक के चल जा रहा है कप में।